अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। आज ये एक मेरे पास ये अभी आया है TCL का 40 इंच का LED। इसमें फ़ॉल्ट क्या हो रहा है, ये चल रहा है लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही। ये चलने में बिल्कुल परफेक्ट है लेकिन आवाज़ जो है इसकी वो नहीं आ रही है। वॉल्यूम इसका फुल खुला हुआ है लेकिन आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। ये आप देख सकते हैं, ये वॉल्यूम हमने खोला फुल है लेकिन आवाज़ नहीं आ रही। अच्छा, अब इसका मसला कैसे हल करना है ये मैं आपको बताता हूँ कि इस फॉल्ट को हम किस तरीके से क्लियर कर सकते हैं। तो हम इसको स्टार्टिंग करते हैं खोलने की। देखें दोस्तों, इसे अब हमने खोल लिया है। अब ये मीटर से पहले स्टार्टिंग इसकी लेते हैं वोल्ट से। जैसे कि यहाँ ये कितने वोल्ट का फ़िल्टर है, यहाँ से चेक करना पड़ेगा। सप्लाई 24 वोल्ट की इसमें सप्लाई आनी चाहिए। यहाँ पहली पिन पे इसके 24 वोल्ट आ रहे हैं, 23 वोल्ट। तो इसका मकसद है साउंड IC इसकी ख़राब है। यहाँ इसके वोल्ट बनना चाहिए स्पीकर पे, जो कि बिल्कुल भी नहीं बन रहा है। तो ये साउंड IC जो है इसकी ख़राब है। अब अगर ये साउंड IC यहाँ मौजूद नहीं हो तो इसके लिए हमें क्या करना है, कौन सा मॉड्यूल लगेगा वो मैं आपको लगा के दिखाता हूँ कि वो कौन सा मॉड्यूल इसमें है और किस तरीके से लगना है वो मैं आपको बताता हूँ। हाँ तो दोस्तों, इससे पहले कि हम IC चेंज करें उससे पहले हमें ये देख लेना चाहिए कि इसकी जो रजिस्टर लगी हुई हैं, आरे लगी हुई हैं छोटी छोटी। आपको थोड़ा क्लोज करके दिखाता हूँ। ये जो आरे लगी हुई हैं इनमें पहले चेक कर लेना चाहिए कोई आर डी वैल्यू होती नहीं है, क्योंकि कोई भी आर इसमें डी वैल्यू होगी तो वो साउंड नहीं देगा। तो हमें IC निकालने से पहले एक बार पहले इसे कंफर्म कर लेते हैं, इसकी रजिस्टर चेक कर लेते हैं कोई ख़राब तो नहीं है। अगर कोई रजिस्टर ख़राब होती है तो वो चेंज करेंगे तो इंशाल्लाह सेट ओके हो जाएगा। अगर रजिस्टर सही है तो 100% ये हमारी IC ख़राब है ऑडियो वाली। तो पहले हम इसकी आरे चेंज कर लेते हैं, अगर वो सही है तो हमारा काम ओके हो सकता है। तो दोस्तों, एक बार IC निकालने से पहले मैंने इसकी आरे चेक किए तो मुझे एक आर जो है ये यहाँ, ये देख सकते हैं आप, ये थोड़ी हिट भी हो रही है आर। यहाँ 23 वोल्ट आ रहे हैं लेकिन ये क्रॉस नहीं कर रही, कोई वोल्ट नहीं निकाल रही। ये आर जो है डी वैल्यू है, ठीक है। अच्छा, ये आर जो रजिस्टेंस है 100 10 ohms की है लेकिन ये मैक के अंदर जा रही है। तो ये हम आर निकालते हैं। जैसे कि हमारे पास ये चाइना का बोर्ड है, इसके अंदर ही काफ़ी लगी होती है, ये भी लगी हुई है, आप देख सकते हैं पावर सप्लाई में आरे लगी हुई। ये 100 10 ohms की। तो यार मैं चेंज करता हूँ, फिर देखते हैं अपन इसमें क्या पोजीशन आती है। तो दोस्तों, ये जो इसकी आर थी 10 ohms की जो मैंने आपको बताया, यहाँ देखें 24 वोल्ट आ रहे थे और ये वोल्ट क्रॉस नहीं कर रहे। ये आर चेंज की तो यहाँ भी 23 वोल्ट आ चुके हैं, ठीक है। अब मैंने आपसे कहा था कि यहाँ अगर ये ओके होगा तो स्पीकर पे वोल्ट आने चाहिए। तो यह मीटर में देख रहे हैं 11 वोल्ट आ गए। तो अभी केबल की वायर में लगाता हूँ तो इसमें आवाज़ आनी चाहिए। ये देखें आप, ये सेट ओके हो गया, ये चल रहा है, आप देख सकते हैं। आजकल हम सब घर पर तो हैं मगर करीब नहीं। मम्मा, हाँ बेटा, ये आज भी खत्म नहीं होगा क्या? कोई एक साथ बैठ। ठीक है, ये आवाज़ आपने सुनी, बिल्कुल आवाज़ क्लियर हो गई। तो ये इसकी आर जो है 10 ohms की यार चेंज करने से मसला हल हो गया। तो ये जब भी साउंड फॉल्ट में आपके पास कोई भी सेट आए, स्टार्टिंग पहले इसके सप्लाई वोल्ट चेक करें साउंड के, उसके बाद अगर वोल्ट आ रहे हैं तो करीब में जो आर लगी हुई है कोई भी डी वैल्यू होगी साउंड नहीं देगी। अगर वो आरे भी सही है तो आपकी साउंड IC ख़राब है। तो ये हमने आर चेंज की, ये 10 ohms की आर ख़राब थी तो ये चेंज करने से सेट ओके हो गया। थैंक यू दोस्तों।